नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, गला ख़राब और इनसे वाबस्ता तमाम बीमारियां, बुखार, इनके लिए हम आज ये रेमेडी बनाने वाले हैं। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम इन कुकिंग पैशन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, हैप्पी होंगे, हेल्दी होंगे और अल्लाह की हिफाजत में होंगे। आज आपकी बहन लाई है आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त रेमेडी, जल्दी से तैयार होने वाली। बदलते मौसम के साथ साथ बहुत सी छोटी छोटी बीमारियां हम पर हमला कर देती हैं, लेकिन अगर इनका बर वक्त इलाज ना किया जाए तो ये परेशानी बड़ी भी हो सकती है। लेकिन आज जो आपके लिए रेमेडी मैं लेकर आई हूँ, वो तमाम चीज़ें हैं जो आपके पास घर में मौजूद हैं और बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से, बहुत ज़बरदस्त इसका रिज़ल्ट आपको मिलेगा। तो आइए हम अपनी रेमेडी स्टार्ट करते हैं। तो ये जी हम बना रहे हैं 2 कप का फार्मूला। इसके लिए हमने 3 कप पानी ले लिया है और बॉयल होने के लिए रख दिया है। सबसे पहले हम इसमें शामिल करेंगे, ये देखें, ये है मुलट्ठी। ये पंसार की शॉप से आपको आराम से बहुत सस्ती मिल जाती है, लकड़ी नुमा होती है ये। तो इसको हम धोकर और थोड़ा सा इसको हम किसी चीज़ से कूटेंगे तो ये फिस जाएगी और इसके अंदर मौजूद जितनी भी अफादियत हैं वो पानी के अंदर आ जाएंगी। हम इसको धो के थोड़ा सा इसे दबा लेते हैं, तोड़ लेते हैं। किसी भी चीज़ की मदद से आप इस पर ज़रबे लगाएं तो ये देखें नरम हो जाएगी। अब इसको हम उबलते हुए पानी में शामिल कर देंगे और इसको पकने के लिए हम छोड़ देंगे। ये इतनी ज़बरदस्त चीज़ तैयार होगी कि आप जैसे इसको पकाने के बाद आप एक घूंट ही लेंगे तो आपको इसका असर होना शुरू हो जाएगा, तबीयत बेहतर होनी शुरू हो जाएगी। दूसरी चीज़ हम इसमें डालेंगे दालचीनी। बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है ये भी। बदलते मौसम के साथ ठंडी हवाएं चलती हैं, तबीयत पे असरअंदाज होती हैं, आपको ज़ुकाम होता है, उसके लिए ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद चीज़ है। ये भी हम इसके अंदर शामिल कर देंगे और फ्लेम को थोड़ा सा तेज़ कर देंगे ताकि ये बॉयल होना शुरू हो जाए। इसके बाद हम इसमें शामिल करेंगे छोटी इलायची। 2 अदद छोटी इलायची हम इसमें शामिल कर देंगे, खोल के डालेंगे इसके अंदर। इससे भी आपका गला ख़राब हो, आपको सांस लेने में तंगी हो रही हो, उसके लिए ये आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा देगी। तो इसे भी हम खोल के इसके अंदर शामिल कर देते हैं। बहुत सी अद्वियात, महंगी महंगी अद्वियात पे हम पैसे खर्च कर देते हैं और हमें खातिर ख्वाह रिज़ल्ट नहीं मिलता। लेकिन ये वो चीज़ें हैं जो आसानी से आपको घर पे मिल जाती हैं और इसका फ़ायदा भी बहुत ज़्यादा है। आप इसको बना के पिएंगे और बच्चों को बना के देंगे तो इसका उनको टेस्ट भी बहुत अच्छा लगेगा और वो पिएंगे, उनका फ़ायदा भी बहुत जल्दी हो जाएगा। अब इसमें अदरक शामिल करेंगे। ये तकरीबन 1.5 इंच का अदरक का टुकड़ा था, मैंने इसको बारीक पीसेस में कट कर लिया है ताकि इसका अगर अर्क अच्छे तरीके से पानी में आ जाए। ये भी इसमें हम शामिल कर देंगे। बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है ये भी, हमारी हड्डियों के लिए, जोड़ों के दर्द के लिए और ज़ुकाम से जो हमें बुखार हो जाता है, सर दर्द होता है, उसके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। एंटीबैक्टीरियल है, आपके इम्यून सिस्टम को भी ये सेट करती है। तो अब इसको पकाते हैं हम इसके साथ। इसके बाद जी हम इसमें शामिल करेंगे लौंग। है हमारे पास 3 अदद लौंग डाल देंगे इसके अंदर। बहुत आसान रेमेडी, बहुत ही ज़बरदस्त रिज़ल्ट वाली। और अगर आप इसको चाय के साथ बना के पीना चाहें तो आप इसको चाय के तौर पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि बच्चों को अगर हम दवाई के तौर पे बना के दें तो वो थोड़ा सा ज़िद करते हैं पीने में। अगर आप इसको चाय के तौर पे बना के बच्चों को दें तो इसमें थोड़ी सी पत्ती शामिल कर लें, पका के उसके बाद इसमें दूध डालें और बच्चों को उनके टेस्ट के हिसाब से बना के दें, क्योंकि सर्दियों में चाय ज़्यादा इस्तेमाल की जाती है। तो बच्चे खुशी खुशी इसको पी लेंगे और इसका रिज़ल्ट भी उनको मिलेगा। 3 कप जो हमने पानी रखा था, हम उसको इतनी देर पकाएंगे कि ये सब चीज़ों का अर्क इसके अंदर आ जाए और ये 3 कप से 2 कप रह जाए। तो फ्लेम को हम नॉर्मल पे रखेंगे और इसको पकने देंगे ताकि अच्छे तरीके से सारी चीज़ों का असर इसके अंदर आए। तो ये देखें पानी में कितना अच्छे से बॉयल आना शुरू हो चुका है और ये पक रहा है प्रॉपर। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी हल्दी, 1 चुटकी के बराबर हम इसमें हल्दी डाल देंगे। अगर आप चाय के तौर पे बनाना चाह रहे हैं तो आप हल्दी को स्किप कर दें, हल्दी ना डालें इसमें। जादुई किस्म का ड्रिंक हम ये तैयार कर रहे हैं। आप इसको पिएंगे और वाकई में दिल से आपको दुआ निकलेगी, मेरे लिए बहुत ज़बरदस्त हमने चीज़ तैयार की है। क्योंकि इसमें वो तमाम चीज़ें हैं, जैसा कि अदरक है इसके अंदर और दालचीनी है, मुलट्ठी है, लौंग है। ये तमाम वो चीज़ें हैं जिसके अंदर अल्लाह ताला ने बहुत ज़्यादा फ़ायदे रखे हैं हमारे लिए। इससे हमें जोड़ों का दर्द, ज़ुकाम, खांसी, बुखार, जिस्म दर्द होता है जो बर्दाश्त नहीं होता और ज़ुकाम इतना शदीद होता है कि इंसान कहीं पे सुकून से बैठ भी नहीं पाता, उन सब के लिए ये बहुत बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। और लास्ट इंग्रेडिएंट है हमारा, इसके टेस्ट को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए हम इसमें शामिल करेंगे गुड़। गुड़ का इस्तेमाल कर रहे हैं हम, लेकिन अगर आप गुड़ इस्तेमाल ना करना चाहें तो आप शहद का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इस स्टेज पे हम इसमें गुड़ शामिल कर देंगे। देखें अब ये तैयार हो चुका है। मैं इसको गरम गरम कप में निकालती हूँ।
देखें जी, ज़बरदस्त जादुई ड्रिंक तैयार हो चुका है और अब हम इसमें डालेंगे शहद। 1 चम्मच शहद हमने इसमें नीम गर्म में डाल देना है और इसको अच्छे से कर लेना है मिक्स। अब जैसे ही इसका एक सिप पियेंगे तो आपको महसूस होगा कि आपका गला और सीना साफ़ होना शुरू हो चुका है। बुखार में बेहद ज़बरदस्त, खांसी, ज़ुकाम, गला ख़राब, इन सब चीज़ों के लिए ये ड्रिंक आपको चाहिए। आप बनाएं, पिएं और मुझे दुआएं दें। इसके साथ ही अपना बहुत सारा ख्याल रखें, गरम गरम इसको पिएं। अब दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।